किसी को भी ये बात सही ढंग से नहीं पता है कि हम में से कितने लोग आखिर खर्राटे लेते हैं, लेकिन ये समस्या दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। इससे न सिर्फ खर्राटे लेने वाले की नींद खराब हो सकती है, बल्कि इसकी वजह से आसपास के लोगों को भी खासी दिक्कत होती है। कई मामलों में कई कपल्स में खर्राटों की वजह से शादी तक टूट रही है। आइए समझते हैं कि आखिर हम खर्राटे क्यों लेते हैं। नींद के दौरान जब हम सांस लेते और छोड़ते हैं, तब हमारी गर्दन और सिर के सॉफ्ट टिश्यू में होने वाले वाइब्रेशन की वजह से हमें खर्राटे आते हैं। ये सॉफ्ट टिश्यू हमारी नाक के रास्ते, टॉन्सिस और मुंह के ऊपर के हिस्से में मौजूद होते हैं। जब आप सोते हैं तो हवा जाने का रास्ता आराम की कंडीशन में होता है। उस कंडीशन में हवा को अंदर बाहर जाने के लिए जोर लगाना पड़ता है, जिसके वजह से इन सॉफ्ट टिश्यू में वाइब्रेशन पैदा होता है और ज़ोर से पैदा होने वाले वाइब्रेशन की वजह से आपको खर्राटे आते हैं। ये तो हो गई कि खर्राटे क्यों आते हैं। आइए अब समझते हैं कि हम इसे रोकने के लिए क्या कर सकते हैं। खर्राटे रोकने के लिए ज़रूरी है कि आपके एयरवे को खुला रखा जाए। ऐसे करने की कई टेक्निक मौजूद है जिन्हें अपनाने की सलाह दी जाती है। खर्राटे रोकने के लिए ये भी ज़रूरी है कि खर्राटे वाले मरीज़ शराब से दूरी बनाए रखें। शराब की वजह से नींद के दौरान मसल्स ज़्यादा रिलैक्स हो जाते हैं और इसकी वजह से एयरवे सिकुड़कर और छोटा हो जाता है। ऐसे में ये सलाह दी जाती है कि शराब का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। इसके साथ साथ ज़रूरी है कि एक तरफ लेटें। जब आप सीधी कमर पर लेटते हैं तब आपकी ज़बान, ठुड्डी और ठुड्डी के नीचे वाली चर्बी वाले टिश्यू ये सब मिलकर आपके एयरवे में रुकावट पैदा करते हैं। ऐसे में अगर आप खर्राटे लेते हैं तो एक तरफ पलट कर सोए। वहीं नाक में लगने वाली पट्टियों के इस्तेमाल से भी आप खर्राटों को कम कर सकते हैं। मार्केट में ऐसे कई प्रोडक्ट मौजूद हैं जो खर्राटे रोकने में मदद करते हैं। नाक में लगने वाली पट्टियों के पीछे कंसेप्ट ये है कि इसके वजह से आपके नाक के सुराख को खुला रख सके। ये तब काम करती है जब आप नाक से खर्राटे लेते हैं, लेकिन एक्चुअल में ये असरदार है या नहीं, इसके प्रमाण बहुत कम मौजूद है। वहीं अगर आपको सर्दी हुई है और आपको नाक बंद है तो इसकी वजह से भी आपको खर्राटे आ सकते हैं। ऐसे में सोने से पहले अपनी नाक को अच्छे से साफ़ करें। अपनी नाक को साफ़ करने के लिए नाक से ली जाने वाली सर्दी खांसी की दवा का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। इससे नाक में मौजूद बारीक ब्लड वेसल्स में मौजूद सूजन में राहत मिलती है। ये आमतौर पर एलर्जी की वजह से भी हो सकती है। ये भरी हुई नाक से भी तुरंत राहत देती है। खर्राटों की वजह से खर्राटे ज़्यादा वज़न की वजह से भी आते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपना वज़न कम करें। अगर आपका वज़न अधिक है तो आपके ठुड्डी के आसपास ज़्यादा चर्बी वाले टिश्यू मौजूद हो सकते हैं। ये एयरवे को और छोटा कर देते हैं और हवा के आने जाने के रास्ते में रुकावट डालते हैं। ऐसे में सही वज़न बनाए रखें, जिसकी वजह से आपको खर्राटों में राहत मिल सकती है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको खर्राटे क्यों आते हैं और इसको रोकने के ये शॉर्ट उपाय पसंद आए होंगे। हम ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं। हमारे अगले वीडियोस को सबसे पहले देखते रहने के लिए चैनल को लाइक और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को अंत तक देखते रहने के लिए धन्यवाद।